बलूचिस्तान के शहर तुर्बत के इलाके कोलुवा डंडार से ताल्लुक रखने वाली नेशनल पार्टी के मुतअद्दिद कारकुनान ने नेशनल पार्टी से इस्तीफा देकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर ली। शमूलियत इख्तियार करने वालों में जावेद वल्द मुल्ला, मुराद बख्श, रफीक बदल, अमजद सोनार, अली जान जरीफ, खैर मोहम्मद, आलिम दर्रा, मेहराब बिजार और दीगर शामिल हैं। नए शामिल होने वाले कारकुनान ने सूबाई वजीर मनसूबाबंदी और तरक्कियात मीर जहूर अहमद बुलेदी की क़यादत पर मुकम्मल एतमाद का इजहार किया। इस हवाले से बुलेदी हाउस तुर्बत में एक शमूलियती प्रोग्राम मुनक्किद हुआ, जिसमें कोलोवा के नामवर सियासी और समाजी शख्सियात कौदा अल्लाह बख्श, जहीर अहमद कौदा, हासिल बलोच, हासिल गफूर, रफीक मीर, शाह समेत दीगर ने शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए सूबाई वजीर मनसूबाबंदी और तरक्कियात मीर जहूर अहमद बुलेदी ने कहा कि जोशीले नारों, शोबदबाजी और वक्ती सियासत ने आवाम को मायूसी से दो चार किया, ताहम अब आवाम ने ऐसी सियासत को मुस्तरद कर दिया है। उन्होंने कहा कि रोजाना की बुनियाद पर जोग दर जोग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत इस बात का सबूत है कि मौजूदा हुकूमत के तरक्याती मंसूबे अवामी सतह पर मजबूत नताइज दे रहे हैं। मीर जहूर अहमद बुलेदी का कहना था कि हुकूमत ने बड़े पैमाने पर तरक्याती मंसूबों पर काम का आगाज किया है, जिनके दूर रस और मस्बत असरात अवाम तक पहुंच रहे हैं। अवामी तरक्की के इस अमल में शरीक होना चाहते हैं, अवाम तरक्की के इस अमल में शरीक होना चाहते हैं, इसीलिए वो खिदमत और तरक्की के इस सफर का हिस्सा बन रहे हैं। उन्होंने मजीद कहा कि अवाम अब अच्छे और बुरे की पहचान कर चुके हैं और जाती या गिरोही मफादात की सियासत को मुस्तरद कर रहे हैं। इस मौके पर नेशनल पार्टी से मुस्तफा होकर पीपल्स पार्टी में शामिल होने वाले रहनुमा जावेद वल्द मुल्ला, मुराद बख्श ने खिताब करते हुए कहा कि मीर जहूर अहमद बुलेदी की खलूस नीयत, मेहनत और संजीदगी ने इन्हें और इनके साथियों को पीपल्स पार्टी में शमूलियत पर आमादा किया। उन्होंने कहा कि वो इलाके में पीपल्स पार्टी को मजीद फाल बनाने के लिए भरपूर किरदार अदा करेंगे। आखिर में सूबाई वजीर मीर जहूर अहमद बुलेदी ने नए शामिल होने वाले कारकुनान का खैर मकदम करते हुए इस अज़्म का इजहार किया कि उनकी सियासत का महवर अवामी खिदमत है और अवामी मसाइल के हल को अवलीन तरजीह दी जाएगी।